आज जो गाड़ी हमारे पास वर्कशॉप पे आई है वो है होंडा सिविक, और इसका कंप्रेसर, कंडेंसर एंड रेडिएटर तीनों चीज़ें हम रिप्लेस करेंगे आज। ये तीनों चीज़ें रिप्लेस इसलिए क्योंकि पाकिस्तान में जब गाड़ी की बिल्कुल एंड हो जाती है तब लोग अपनी गाड़ी का काम करवाते हैं। ये आप इसके कंडेंसर की कंडीशन चेक करें ज़रा। सर्विस स्टेशन के पानी मार मार के गाड़ी का कंडेंसर बिल्कुल डेड हो चुका है। ले जी, कंडेंसर तो बाहर आ चुका है। अब आप खुद इसकी हालत देखें और बताएं कि ये गाड़ी कैसे कूलिंग करेगी। कंडेंसर खराब होने की वजह से सारा लोड कंप्रेसर पर पड़ा है। ये है जिसका पुराना कंप्रेसर, और अब हम इसके ऊपर जो कंप्रेसर लगा रहे हैं वो अमेरिकन गाड़ी का कंप्रेसर है जो इसकी जेन्युइन फिटिंग में लगेगा। सिर्फ इसके पाइप पे डायरेक्शन का फ़र्क होगा। और इसके अंदर जो हम कंप्रेसर ऑयल कर रहे हैं वो भी ओरिजिनल कंप्रेसर ऑयल है जी। कंप्रेसर तो इसका फिट हो चुका है जी। अभी इसका रेडिएटर जो है हम उसको रिप्लेस करेंगे। ले जी, रेडिएटर की कंडीशन आपके सामने है, क्या ख़राब हालत है रेडिएटर की। और इसके साइड टैंक्स चेक करें जिस पे सिलिकॉन से सारी रिपेयरिंग हुई हुई है, और ये अब अंदर से भी चोक हो चुका है, बाहर से भी इसकी सारी जाली डैमेज हो चुकी है। इस वजह से गाड़ी हीट भी हो रही थी। और हम इसका रेडिएटर जो चेंज कर रहे हैं वो हम लगाएंगे ब्रांडेड रेडिएटर, जिसको पाकिस्तानी ज़बान में काबली रेडिएटर कहा जाता है। इसमें चाइना का रेडिएटर हम नहीं लगा रहे क्योंकि वो उसकी जाली जो है 1 या 2 साल के बाद एक्सपायर होना शुरू हो जाती है। गाड़ियों की अगर टाइम टू टाइम मेंटेनेंस होती रहे तो गाड़ी इतना लंबा कभी भी खर्चा नहीं निकालती। अभी हम इसमें ये नया कंडेंसर लगा रहे हैं, और ये अब बारी आ गई जी इसके गैस रिचार्ज करने की। और इन गाड़ियों में गैस भी जो है बड़े एहतियात से रिचार्ज करनी पड़ती है। वीडियो पसंद आए इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर किया करें।